जरूर कोई है वहाँ पे। कहाँ? हेलो गाइस, मैं शंकर वैष्णव और मैं आज आपको यहाँ का एक व्यू दिखाने आया हूँ जहाँ पे भूत प्रेत लोगों का कहना है कि यह चीज़ में आता है। और यहाँ पे मैं आया हूँ आज इस चीज़ यहाँ देखने के लिए कि हकीकत में होते हैं कि नहीं होते हैं। चलो अब देखते हैं एक बार का सुनील भाई चारमेर का व्यू इनको दिखा दो कि हम कहाँ हैं, कैसा है। सुनील भाई बहुत अंधेरा हो गया यार। तो चले सुनील भाई देखते हैं क्या होता है। और मेरा पहला वीडियो है और इस चैनल को कैसा फील हो रहा है आपको सुनील भाई? कैसा फील हो रहा है? बहुत डर लग रहा है भाई। डर लग रहा है? एक बार दिखाओ कहीं कुछ चल रही है। वैसे गाइस लोगों का मानना है कि यहाँ पे जो भी अलग घटना होती रहती है, देखते हैं कि हकीकत है या झूठ है, वो तभी वीडियो देखने में पता पड़ेगा। और हम यहाँ पे आए हैं उस चीज़ की देखने के लिए, तो देखते हैं क्या होता है। चलते हैं। सुनिए भाई, रुको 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 रुको, आगे कोई है? आवाज़ आ रही है आपको? नहीं आ रही आवाज़? आ रही है? ओ कोने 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 भाग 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 पीछे वहाँ कोई है, जरूर कोई है वहाँ पे। कहाँ पे? अभी आपने नहीं देखा? वहाँ पे जरूर कोई है, जरूर कोई है वहाँ पे। जरूर कोई है वहाँ पे। मुझे पता नहीं क्या है वो चीज़। वो सामने तो आई थी, आपको नहीं दिखी? हाँ सुनील भाई? हाँ थोड़ी थोड़ी दिखी। हाँ वहाँ पे जूम करो जूम करो। आई क्या उसके अंदर? मेरे को लग रहा बहुत डर। अब क्या करें? ये चीज़ देखो वहाँ कोई है, सच में कोई है वहाँ पे। देखते क्या होता है। पीछे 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 दिखा कोई? वहाँ पे कोई चीज़ है, मेरे को बहुत डर लग रहा है। क्या किया जाए अब? देखते हैं कि ये रहा पीछे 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 पको। अब गाइस इतना तो जरूर है यहाँ पे कोई है, इतना तो जरूर है कि यहाँ पे कोई है। अब उस चीज़ का पता हम ज़रूर लगाएंगे। अगले पार्ट में बने रहना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। जय हिंद।